अरे भाई लव शव प्यार व्यार ये मेरे बस की बात नहीं। जानती हो मुझे तो आज तक ये समझ में नहीं आया कि कुछ लोग एक लड़की के साथ पूरी जिंदगी कैसे गुजार लेते हैं। अरे भाई इस दुनिया में इतनी सुंदर सुंदर लड़कियां हैं, किसी की आंखें खूबसूरत, किसी के होंठ अच्छे हैं, किसी के बाल अच्छे हैं, किसी तुम के सब चाल एक अच्छे जैसे हो। हैं। भाई हम तो ऐसे ही हैं, पर तुम तो हमसे भी आगे हो। तुम तो अपनी पूरी जिंदगी एक ऐसे आदमी के साथ गुजारने वाली जिसकी तुमने आज तक शक्ल भी नहीं देखी। भाई वाह, ये हुआ ना असली इश्क।